ऑल माय फ्रेंड्स, ये वीडियो रिगार्डिंग है जिन भी स्टूडेंट्स ने RVUNL बिजली बोर्ड में जूनियर असिस्टेंट कॉमर्शियल असिस्टेंट मींस LDC की टाइपिंग दी थी, जिस किसी भी स्टूडेंट की टाइपिंग 13, 14 और 15 जुलाई को 8 पारियों के अंदर किसी भी पारी में अगर आपकी एग्ज़ाम की गई थी टाइपिंग की, तो उसके रिगार्डिंग ये 21 जुलाई को ये RTI लगाई गई है सज्जन भाई की तरफ से। तो इन्होंने RTI में बताया है कि कितने कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। हाँ जी, जूनियर असिस्टेंट कॉमर्शियल असिस्टेंट की टाइपिंग टेस्ट के लिए 3,823 कैंडिडेटों को सिलेक्ट किया गया था। 3,823 कैंडिडेट, और उन 3,823 कैंडिडेट्स में थे मात्र और मात्र 2,366 कैंडिडेट ने टाइपिंग दी है। 2,366 कैंडिडेट ने टाइपिंग दी है। थैंक्स ऑल माय फ्रेंड्स।